और बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट आसूची 19 रे आउ एक लघुचाप पुणी बर्षिब येलो वार्निंग जारी एपटे माड़ी आसिलानी बन्या आज राति को सावधान सेपटे 24 घंटा प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आप देखुंत नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो रे आपण मैंने जानीपर तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखु ता पूर्व यह वीडियो गोटे लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान वीडियोटी को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे आम ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि था। तेज उत्तर ओडिशा और पश्चिमबंग उपकूलर उत्तर पश्चिम बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप क्षेत्र बर्तमान अवपात रूप में उत्तर छत्तीसगढ़ और पार्श्ववर्ती पूर्व मध्यप्रदेश अंचल में सक्रिय रही गत 6 घंटा मध्य अवपात घंटा प्रति 21 किलोमीटर बेगर गति करी यह पश्चिम और उत्तर पश्चिम दिगरे गति करने सह आगामी 12 घंटा पर्यंत निजर तीव्रता बजाय रखिबार संभावना रही। अपरपक्षे आसंता अगस्ट 19 तारिख बेलू उत्तर पश्चिम बंगोपसागर अंचल में आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही आज अपराह्न जारी एक सतर्क सूचना भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र एही परिस्थिति रे आभ्यंतरण ओडिशा और उपकूल ओडिशार जिलागुड़िक अनेक स्थान में हल्कारु मध्यम धरणर वर्षा किंबा वज्रपात होवार संभावना रही। तेबे आसंता 24 घंटा मध्य अर्थात आसंता काली मध्याह्न सुधा राज्यर नवरंगपुर नुआपड़ा बलांगीर बरगढ़ और झारसुगुड़ा प्रभृति 5टी जिलार गोटे किंबा 2टी स्थान में प्रबलरू अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कर दृष्टि रखी यह जिलागुड़ी को येलो वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। भुवनेश्वर और कटकर आखपाख अंचल आकाश आंशिक मेघुआ रहा सह भुवनेश्वर किछि स्थान में मध्यमरू हल्का वर्षा और कटकर किछि स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा और वज्रपात हो पारे बोली आज अपराह्न जारी एक सतर्क सूचना भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सतर्क सूचना जारी कर राज्य में घनीलाणी बन्या भय आसंता 3 घंटे पिक छुईब बन्या राज्य में बन्या भय तेबे आसंता 3 घंटे बन्या पिक छुईब बोली सर्वोच्च जंत्री से कहते आसंता 3 घंटा आम पाई बेस गुरुत्वपूर्ण। मुंडली में बर्तमान 11.6 लाख क्यूसेक जल प्रभावित होउछे आउ किछि बढ़िया परे जल प्रवाह परिमाण कमियो बोली सर्वोच्च जंत्री कहते। तेबे आज राति को सावधान सतर्क रुहंतु एवं सुरक्षित रुहंतु।